आज तक मेरे जितने भी पूर्वज थे वो कहते थे कि हमें हमेशा अपने सपनों को डर से ऊपर रखना चाहिए। तुम क्या देखते हो सपने में? घर ऐसा होना चाहिए जहाँ अपनापन, अच्छाई और रोशनी हो। तुम गिर गए। माफ करना, ये मेरी गलती है। ये क्या हो गया? माफ करना, माफ कर देना। वो बस एक हादसा था। ये वक्त भी गुजर जाएगा। जब हालात हमारे बस के बाहर हो जाते हैं तब हमें उन पर ध्यान देना चाहिए जो हमारे अपने होते हैं। तो तुम्हें मेरी सारी कमियां पता है?